शीत ऋतु में फेफड़ों की बीमारियां, हृदय संबंधी बीमारियां और जोड़ों से संबंधित बीमारियां एकदम से बढ़ जाती हैं। लेकिन आयुर्वेद के माध्यम से आप इन बीमारियों से अपना बचाव बखूबी कर सकते हैं। शीत ऋतु में कफ का संचय होता है शरीर में, जिससे कफ से संबंधित बीमारियां एकदम बढ़ जाती हैं। अगर कफ का संचय फेफड़ों में होगा तो जुकाम, खांसी, दमा इस तरह की बीमारियां होंगी। अगर कफ का संचय जोड़ों में होगा तो आर्थराइटिस जैसी बीमारियां और साथ में जोड़ों में दर्द की समस्या बढ़ जाएगी। और अगर कफ का संचय कहीं शरीर में और किसी रूप में हो रहा है तो ब्लॉकेज वगैरह भी बढ़ सकती है, जैसा जिस अंग में जो भी कफ का संचय हो रहा हो। इसके लिए हमने अपने खान पान पर ध्यान देना है। जो मिलेट्स हैं, ज्वार है, बाजरा है, मक्की है, इनका हम प्रयोग करें तो शरीर में गर्मी रहती है और कफ का संचय शरीर में नहीं होने पाता है। सब्जियों की बात करें तो पालक है, बथुआ है, सरसों है, ये शरीर को गर्म रखते हैं और शरीर में कफ की वृद्धि नहीं होने देते हैं। अगर फलों की बात करें तो इस मौसम में विटामिन सी से भरपूर फल, संतरा है, मौसमी है, वो सब मौजूद हैं। अमरूद है जिसमें भरपूर मात्रा में विटामिन सी और बाकी चीज़ें होती हैं, जिनसे शरीर में ताकत भी आती है और शरीर गर्म भी रहता है। और हमने क्या क्या सावधानी बरतनी है? हमें एक तो सबसे पहले ठंड से अपने आप को बचाना होता है, क्योंकि इस मौसम में थोड़ा सा ठंड लगते ही हम बीमार हो जाते हैं, जिसकी वजह से हमारी कमजोर इम्यूनिटी होती है। तो हम ऐसे चीज़ों का सेवन करें जिनसे शरीर में कफ दोष का संचय ना हो और हमारे शरीर की इम्यूनिटी बढ़ी रहे। खजूर है, किशमिश है, इनको अगर हम दूध में उबाल कर लें, साथ में कच्ची हल्दी या हल्दी पाउडर अगर साथ में लें तो हमारे शरीर में कफ का संचय नहीं होगा, हमारी इम्यूनिटी बढ़ी रहेगी। तुलसी, अदरक, लौंग, काली मिर्च, दालचीनी, इस तरह के और बहुत सारे जो मसाले हैं उनका हम अपनी सब्जियों में प्रयोग करें। उनका हम चाय या दूध में उबाल कर लें या उनका काढ़ा बनाकर पिएं तो हमारे शरीर में कफ संबंधी शिकायतें बिल्कुल भी नहीं होंगी। हम अपने शरीर को गर्म रखने के लिए स्वेटर, जैकेट पहने, सर पे टोपी रखें, पैरों में गर्म जुराबे रखें, तो सर्दी हमें छू भी नहीं पाएगी और हम सर्दी के मौसम का भरपूर आनंद उठा सकते हैं। हम और क्या क्या कर सकते हैं? रोज हम गर्म पानी से नहाएं, ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि गर्म पानी से नहाएंगे तो हमारे खून का सर्कुलेशन बना रहेगा, खून ठंडा नहीं होने पाएगा और उसके चलते हमें हार्ट अटैक या ब्रेन अटैक जैसी समस्याएं नहीं होंगी। क्योंकि सबसे ज़्यादा हार्ट अटैक सर्दी के मौसम में होते हैं। तो रात को सोने से पहले हम गर्म पानी में पैर सेक के सोएं। रात को विशेषकर हम कोई ठंडी चीज़ों का प्रयोग ना करें। चावल, दही, कढ़ी, गोभी, मटर, उड़द की दाल वगैरह जो हैं, ये अगर लेनी है तो इनका प्रयोग गरम मसालों के साथ दिन में किया जा सकता है। रात को तो इनका बिल्कुल ही त्याग करें। अपने शरीर को गर्म रखने के लिए हम मेवों का प्रयोग करें। अंजीर है, बादाम है, किशमिश है, छुआरा है, इन चीज़ों का प्रयोग हम नियमित रूप से कर सकते हैं। तिल है, तिल की गज्जक का प्रयोग, तिल के लड्डुओं का प्रयोग हम करें। गुड़ का हम, शक्कर का हम विभिन्न तरीकों से प्रयोग करें तो हम सर्दी के रोगों से अपना बचाव पूरी तरह कर पाएंगे और हम बिल्कुल स्वस्थ रहेंगे। सर्दी हमें छू तक नहीं पाएगी। तो हम स्वस्थ रहें,
आयुर्वेद के सिद्धांतों का पालन करते हुए आयुर्वेद के अनुसार बताए गए सब्जी, फल और मेवों का प्रयोग करके हम एक स्वस्थ सर्दी का आनंद लें। हमारे चैनल आई ऑफ ट्रुथ को सब्सक्राइब कीजिए YouTube पर, इसे फॉलो कीजिए Facebook पर, Instagram पर, Twitter पर और कू पर। हमारे चैनल के बारे में फीडबैक देने के लिए हमें मेल कीजिए ioftruth.6@gmail.com पर।